ठंड का मौसम धीरे धीरे कम हो गया है और वातावरण में हल्की हल्की गर्मी अब महसूस होने लगी। पिछले ठंड की ऋतु से शरीर में कफ जकड़ जाता है या फिर जम जाता है। वो कफ अभी बढ़ती हुई गर्मी के वजह से पिघलने की शुरुआत हो जाए। बहुत सारे लोगों को अभी से ही सर्दी खांसी होना या फिर सिर भारी होना, साइनस की तकलीफें होना, शरीर का बल कम होना, उसी की वजह से भूख कम लगना आदि लक्षणें दिख सकती है। इसके हिसाब से अभी बसंत ऋतु की शुरुआत हो जाएगी। इस बसंत ऋतु में कफ का प्रकोप होता है, ऐसे आयुर्वेद में कहा है, और इसी की वजह से ये सारी लक्षणें हमें दिखती है। उसके ऊपर रामबाण इलाज वो है पंचकर्म का वमन कर्म। वमन माने कि कफ का रामबाण इलाज। वमन के साथ साथ हम व्यायाम का उपयोग कर सकते हैं। शरीर का बल धीरे धीरे कम होगा, इसीलिए अपने शरीर के बल के हिसाब से ही थोड़ा सा व्यायाम, रुक्ष अन्नपान यानी कि जो चीजें खाने के लिए ड्राई है, जो कफ को कम करवाती है, ऐसी चीजों को सेवन करना। नहाते समय जो भी कफ कम करने वाली औषधि द्रव्य है, जैसे कि कर्पूर है, त्रिफला है, हरिद्रा मतलब हल्दी है, शुंठी है, केसर है, चंदन है, आदि द्रव्यों का उपटन बना के मर्दन करके फिर स्नान करना चाहिए। खाने में पुराने जौ, पुराने गेहूं और पुराने शहद का इस्तेमाल करें ताकि कफ कम करने के लिए ये बहुत सही रहेगा। इसके अलावा खाना पकाने के लिए लोखंड के बर्तनों का इस्तेमाल, लोहे के पात्र में अन्न धान्यों का यूश बना के माने के सूप बना के पीकर आहार करने से कफ कम होने के लिए बहुत ही फायदा रहेगा। पूरे दिन के लिए भी आप शुंठी सिद्ध जल का पान कर सकते हैं, मतलब गर्म पानी में शुंठी डाल के, सौंठ डाल के उस पानी का पान आप दिन भर कीजिए ताकि कफ कम होने के लिए बहुत फायदा हो। इतना ही नहीं, नॉर्मल टेम्परेचर के पानी में, गर्म पानी नहीं, नॉर्मल टेम्परेचर के पानी में शहद मिलाकर भी आप पूरे दिन पी सकते हो। इतना ही नहीं, इस ऋतु में धीरे धीरे गर्मी और बढ़ेगी। उस गर्मी को मारने के लिए नागरमोथा यानी वाड़े का शरबत या फिर वाड़े का सिद्ध पानी आप पी सकते हो। वो गर्मी को कंट्रोल करने में बहुत फायदा। बहुत सारे लोगों को यूरिन की समस्याएं इस ऋतु में हो सकती है, उनके लिए ये वाले का शरबत एकदम सही काम करेगा। अब देखते हैं इस ऋतु में क्या नहीं करना है। जैसे ही गर्मी बढ़ेगी और कफ पिघलेगा, उसका परिणाम अग्नि पर होगा। कफ की वजह से अग्निमांद्य मतलब भूख नहीं लगने की समस्या शुरू हो जाएगी। ऐसे में भारी खाना नहीं खाना है। भारी खाना मतलब जो डाइजेस्ट होने के लिए, पचने के लिए बहुत ही हैवी हो, जैसे कि तले हुए पदार्थ है या फिर बहुत सारे स्वीट्स है या फिर जिसमें मलाई है या फिर दूध से बनी गई जो भी चीजें है, वो इस ऋतु में नहीं खानी है। इसके अलावा जो ठंडी चीजें हैं, क्योंकि बहुत बार सिर्फ गर्मी होने की वजह से हम बार बार आइसक्रीम्स खाते हैं, ठंडा ठंडा पानी पीते हैं, ठंडी शरबतें पीते हैं और बहुत सारी चीजें ऐसे करते हैं कि जिससे गर्मी कम हो जाए ऐसे लगता है, पर ऐसा नहीं करना है। पदार्थों को दूर रखना है। स्निग्ध माने जिसमें तैलीय अंश, फैट जिसमें ज्यादा है, क्योंकि वो कफ को बढ़ाते हैं, जैसे कि चीज है या फिर बहुत सारा तेल है या फिर जो भी धान्य है जिसमें तेल का अंश ज्यादा रहता है, जैसे कि बादाम है, सूर्यफूल है, पीनट्स है, ऐसी चीजें कम खानी है। उसके साथ ही खट्टा नहीं खाना है। अग्निमांद्य की वजह से बहुत बारी हमें कुछ चटपटा खट्टा खाने की इच्छा होती है, लेकिन इस समय खट्टा खाना बहुत ही हानिकारक हो सकता है, जैसे कि इमली हो या फिर खट्टा दही हो या फिर खट्टा संतरा भी हो, वो नहीं खाना। अभी फिलहाल शादियों का सीजन शुरू होने वाला है, इसलिए हमारे आसपास बहुत सारी मिठाइयाँ और लजीज खाने की दावतें रहेंगी, लेकिन याद रखना इस कफ के प्रकोप के काल में बिल्कुल भी ऐसी चीजें नहीं खानी है या फिर कम खानी है। अगर खाने वाले हो तो ऊपर जो भी नुस्खे बताए हैं उनको लेके ही सेवन